Hello friends, welcome to my channel Writing Skill. Today we will learn sound of vowel I. So let's start. जैसे आई एन इन होता है, आई एन के आगे हम जब पी लगा देते हैं कॉन्सोनेंट्स तो पी आई एन पिन, टी आई एन टिन, बी आई एन बिन, एफ आई एन फिन, डब्ल्यू आई एन विन। आई टी इट होता है, ऐसे ही आई टी इट के आगे हम के लगाते हैं तो के आई टी किट, बी लगाएंगे तो बी आई टी बिट, एस आई टी सिट, एच आई टी हिट, एल आई टी लिट। ऐसे ही आई पी इप, आई पी के आगे हम कॉन्सोनेंट एल लेटर लगा देंगे तो एल आई पी लिप, एस आई पी सिप, टी आई पी टिप, जेड आई पी जिप, एन आई पी निप, आई एक्स एक्स, ऐसे ही एफ आई एक्स फिक्स, एम आई एक्स मिक्स, एस आई एक्स सिक्स, आई डी इट, एल आई डी लिड, एच आई डी हिड, एम आई डी मिड, पी आई जी पिग, बी आई जी बिग, डब्ल्यू आई जी विग, डी आई जी डिग। Thanks for watching.